व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप लोग। आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मिलिए आप टाइपिंग के मास्टर मिस्टर मनोज कुमार से और देखिए इनकी टाइपिंग स्पीड को। टाइपिंग के हैकर के नाम से जाना जाता है इन्हें बेसिकली। इनकी स्पीड अभी कम है क्योंकि अभी तो वीडियो 29 बनाने 30 में लगभग थोड़ा है, तो हेजिटेशन होता है हाँ। जैसे ही वीडियो बनती है। तो और बनाएंगे हम इनकी वीडियो बनाएंगे जब ये रात को टाइपिंग करते हैं। इनका बहुत मेहनत करी है इनने। ये रात मैं साथ में रहता हूँ तो रात 11 बजे से शुरू हो जाते हैं। कभी कभी सुबह कब होती है इनको पता ही नहीं चलता। बेसिकली इनका पेपर है, टेस्ट है, 2-3 टेस्ट हैं जिसमें टाइपिंग 30 से ऊपर की चाहिए। तो अभी लगे हैं प्रैक्टिस में। आई होप कि इनका सिलेक्शन हो जाए। बैंकिंग में इनका उसके लिए क्या बोलते हैं, सिलेक्शन तो पक्का है इनका। इनका सिलेक्शन तो पक्का है इनका।